हाउ टू बिल्ड भारत पे स्कैनर स्पीकर। ये रहा सिम और सिम इसमें नहीं है, सिम यहाँ पे इंसर्ट किया हुआ है। उसके बाद में यहाँ पे एक स्कैनर के बाद ये है स्कैनर का फ्रेम और यहाँ पे दिया है एक चार्जर और उसके बाद एक USB केबल। उसके बाद में इसको कैसे बिल्ड करना है मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। तो ये रहा स्पीकर को ऐसे रख देंगे हम, स्पीकर को ऐसे रख दिए हम। उसके बाद में यहाँ पे है ये स्कैनर कैसे लगाना है मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। तो यहाँ पे जो दिया हुआ है, यहाँ पे जो फ्रेम है इंसर्ट करने का, इसको हम लोग रख लेंगे ऊपर इस तरह से। उसके बाद में यहाँ पे ऐसे इंसर्ट करेंगे, ये दोनों मैच होना चाहिए। उसके बाद मैं इसमें कर देता हूँ मैं इसको इंसर्ट ऐसे इस तरह से। ये फ्रेम दोनों मैच होना चाहिए इस तरह से, इससे तो आराम से हम लोग ऐसे डाल देंगे। ये हो गया। उसके बाद में यहाँ पे स्पीकर इस तरह से यहाँ पे इसको ऐसे इंसर्ट करेंगे, ऐसे ये यहाँ पे इंसर्ट हो गया ऐसे। वीडियो कैसे लगा, वीडियो को लाइक कर देना।